क्या आपको भी राइस खाने से नींद आती है और उसके बाद सोचते हैं कि राइस में कुछ नशीली चीज होती है? नहीं, ऐसा नहीं है। उसका साइंटिफिक रीजन है कि राइस से नींद आती है। अगर आप राइस खाते हो तो तुरंत ही आपके ब्लड में कार्बोहाइड्रेट बढ़ता है और उसकी वजह से इंसुलिन सिक्रीशन भी बढ़ जाता है। तो ये इंसुलिन जब भी ब्लड में बढ़ता है तभी सारे अमीनो एसिड मसल्स में डिपॉजिट हो जाते हैं। सिर्फ ट्रिप्टोफैन नाम का जो अमीनो एसिड है वो पूरे ब्लड में घूमता रहता है। ये ट्रिप्टोफैन नाम का जो अमीनो एसिड है वो ब्लड ब्रेन बैरियर क्रॉस करके ब्रेन में जाता है और सेरोटोनिन और मेलाटोनिन को सिक्रीशन करता है। अभी ये सेरोटोनिन एकदम रिलैक्सिंग हार्मोन है और मेलाटोनिन से नींद आती है। तो आपको राइस के खाने के बाद ये नींद और रिलैक्स फील होता है, उसका ये रीजन है।